Welcome students, this is Professor Sagar Vaghela here. Today we'll be taking up a topic from CA Foundation Accounts, that is sale or return. The topic is extremely small but very crucial from exam point of view. If asked, it will come between 4 to 8 marks. Usually it comes for 4 to 5 marks. So before starting the topic, that is sale or return, we will try to understand. हम लोग समझने का कोशिश करेंगे कि what happens when we have a transaction of sales. And by the way, we'll be assuming that we are taking into consideration all types of sales, that is cash sales and credit sales. Okay? So if the transaction of goods sold is on cash, so the entry for cash sales in our books would be cash account debit to sales account. Cash account debit to sales account. यही अगर transaction हम लोग credit sale का entry मारने की कोशिश करेंगे. Say for example, we are trying to put up an entry for credit sale. So it will be customer or debtor or party's name account debit to sales account. This will be the entry. Sales का entry है. Chapter के नाम में है sale और return. तो sale का entry समझ लिया. Return का entry क्या आएगा? If the goods are returned by our customer to us, अगर customer goods return करता है तो क्या entry होगा? The entry would be sales return account debit. That is, I'll write it for you. Sales return account debit to customer, debtor or party account, whatever it is. Now, why are we learning these entries? Because this sales, cash sales, credit sales or return entry will be the base for our chapter. Now, the name of the chapter is sale or return. Now, there are certain retailers, or we can say there are certain business houses who offer us this facility. What is this facility, sir? They offer us goods to use it on trial basis. Means, agar pasand aaya, to goods rakhna hai. Nahi pasand aaya, to specific time frame, mein, specific period mein wapas de dena. So if you return the goods in specific time frame, the entry would be sales return to customer. Matlab goods return ho gaya. Goods kya ho gaya? Return. Cash mein agar sales kiya, to entry kya aayega aapka? Cash account debit to sales account. Credit में अगर sale करते हैं तो it will be customer to sales. ये तीन entry base है अपना. इसके ऊपर पूरा chapter आएगा. अभी ये क्यों देते हैं, ये scheme क्यों देते हैं customers को, कि use the product, see if it works for you. नहीं तो फलाना फलाना days में और X amount of days में you can return back the goods. इसको ये एक technique, this one simple technique is done in order to increase the customer base, customer background. Customer ke saath mein rapport built up hota hai aur business ke prati we are very much positive after this ke nahi yaar, the business is giving us an option ke if you want to return the goods, we can return the goods in some specific period of time. Agar itne period mein aapne wapas nahi diya, so it is assumed that you are accepting the goods. So ek bar sale ka entry marne ke baad mein return ka entry ho sakta hai, lekin acceptance ka entry ka koi bhi zarurat nahi. I hope you understand. Ab ye sale or return chapter is divided into two parts. Ek sale or return transactions. Isme bachche log, do prakar ke business houses hai. Ek jo ye sare customers ko facility nahi dete, they do not give this facility to all the customers, and they record these return ka option wala transactions as actual sales. Matlab recording sale or return transactions
as actual sales, yes, or kuch business houses hote hain jisme extensively sare customers ko ye facility de dete hain, to sale aur return ke bahut sare transactions ho jate hain unke paas, jisme se return hone ka possibility acha khasa hota hai. So business houses having separate books for these transactions. These are the two bifurcation. Now we will start with the first part of the chapter, recording sale or return transactions as actual sales. Say for example, we are selling goods to a customer, Mr. X, on credit. Credit pe hum log goods bech rahe Mr. X ko 1000 rupees ka, jiska cost hai 800. 800 is the cost, 1000 mein hum log bech rahe. To sale ka entry kya aega? Okay, I'll write down the question for you. Goods sold. To Mr. X costing rupees 800 for rupees 1000 on credit. Credit mein goods bech diya Mr. X ko, iska entry kya aayega? Very basic, it will be Mr. X account debit to sales. This is what? 1000. And we give Mr. X an option. Okay, Mr. X, you have an option to return the goods within 10 days. 10 din ke andar agar aapko goods nahi pasand aaya to aap return de dijiye. So Mr. X ke paas option hai, agar 10th day tak if he doesn't like the goods, agar usko aisa lagta hai ki nahi I should opt for return, to sales return ka general entry aa jayega. Normal general general entry aa jayega. एकदम जनरल जर्नल एंट्री रहेगा अपना सेल्स रिटर्न का. दिस एंट्री वाज फॉर सेल्स दैट टू क्रेडिट सेल्स. अभी अपन एंट्री मार देंगे सेल्स रिटर्न का. वी विल ट्राई टू पुट अप एन एंट्री फॉर सेल्स रिटर्न. इट विल बी सेल्स रिटर्न अकाउंट डेबिट टू एक्स अकाउंट 1000 एंड द सेल्स गेट्स कैंसल्ड. सिंपल एज दैट. थाउजेंड रुपीज का सेल्स रिटर्न मार दिया, एंट्री कैंसल. अगर वो रिटर्न इफ रिटर्न्ड अगर 10 दिन में रिटर्न नहीं करते हैं तो मतलब इट इज अज्यूम दैट मिस्टर एक्स ने वो प्रोडक्ट क्या कर लिया है, एक्सेप्ट कर लिया. लेकिन यहां पे प्रॉब्लम कहां पे आएगा? प्रॉब्लम विल बी सिंपल अंडरस्टैंडिंग. क्या प्रॉब्लम सर? के let us assume that we are selling this goods to Mr. X. ye Mr. X ko hum log bech rahe hain and we are selling it on 25th of March aur 15 din ka credit period de rahe hain ki 15 din mein hame bata do ki aapne accept kiya hai ki nahi. After 6 days 25th ke baad mein 6 days later we have our year end. Year-end तक we are not sure, we did not get any information from Mr. X के मैं ये वाले goods accept कर रहा हूँ कि नहीं. और अगर हमें अपना final accounts बनाना है और हमने ये transaction को अपने normal sale में रहने दिया तो हमारा GP ज़्यादा दिखेगा. GP ज़्यादा तो net profit ज़्यादा है, accordingly we have to pay tax. तो ऐसा नहीं कर सकते. अगर आगे जाके उसने reject कर दिया goods, return हो गया, तो ऐसा हो जाएगा cancelled sale के transaction के ऊपर आपने tax भर दिया. तो ऐसा ना होने के लिए व्हाट यू विल डू इज यू विल कैंसल द सेल एट द ईयर एंड इवन इफ द कस्टमर हैज नॉट टोल्ड यू एनीथिंग. मतलब अगर ईयर एंड है, इफ योर एंड एंड गुड्स सोल्ड आर स्टिल पेंडिंग अप्रूवल. मतलब अभी तक अप्रूव भी नहीं किया, रिजेक्ट भी नहीं किया, तो इसको क्या करना है? देर आर टू स्टेप्स. दीज आर कॉल्ड एज एडजस्टिंग एंट्रीज. क्या दो स्टेप्स है इसका? फर्स्ट इज
cancel the sale. First is cancel the sale. Now how to cancel the sales? जो एंट्री आपने सेल का मारा था उसका रिवर्स मार देना है आपको. रिटर्न तो हो नहीं रहा है कि आप सेल्स रिटर्न का एंट्री बता देंगे बिकॉज द कस्टमर हैज नॉट रिटर्न द गुड्स, बट वी कैन नॉट शो इट एज सेल्स क्योंकि उसने अभी तक एक्सेप्ट भी नहीं किया है. तो क्या करना चाहिए? सेल्स को कैंसिल कर देना. हाउ विल वी कैंसिल द सेल्स? सी, सेल्स कैंसिल करने का एंट्री इज जस्ट द इनवर्स एंट्री ऑफ सेल्स. तो हम लोग एंट्री क्या मार देंगे यहाँ पे? सेल्स अकाउंट डेबिट टू कस्टमर और एक्स अकाउंट, वॉट एवर इट इज. कस्टमर और एक्स मतलब कस्टमर को डेटर्स में से निकाल दिया. डेटर्स अपना एसेट है, एसेट कम हो रहा है, निकाल दिया उसको. सेल्स रिटर्न भी नहीं हो रहा है, सेल्स को कैंसिल कर दिया मतलब अपना इनकम कैंसिल कर रहे हैं. इनकम को यूजुअली क्या करते हैं? क्रेडिट. यहाँ पे उसको डेबिट कर दिया. सिंपल एज दैट. सेल्स कैंसिल हो गया. क्या वैल्यू पे सेल कैंसिल होगा सर? नॉर्मल सेल वैल्यू पे ही सेल कैंसिल होगा. इसके बाद सर कोई एंट्री है? यस. सेल कैंसिल करने के बाद में आई नीड टू ट्रांसफर द कैंसल्ड गुड्स. ट्रांसफर द कैंसल्ड गुड्स टू ट्रेडिंग अकाउंट. कहां पे डालना है? ट्रेडिंग अकाउंट में डाल देना है. मतलब मेरे ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में आई विल शो दैट द स्टॉक इज नॉट विथ मी, इट इज विथ माय कस्टमर. सो मेरे ट्रेडिंग अकाउंट में क्लोजिंग स्टॉक के साथ में या तो क्लोजिंग स्टॉक के नीचे आई कैन शो दैट माय स्टॉक इज विद द कस्टमर. और ये हमेशा आएगा कॉस्ट प्राइस पे. व्हाट इज द एंट्री फॉर दिस सर? एंट्री फॉर दिस वुड बी स्टॉक विथ कस्टमर और मेनी प्रोफेसर्स वुड हैव टॉट यू डायरेक्टली क्लोजिंग स्टॉक अकाउंट डेबिट टू डायरेक्ट टू ट्रेडिंग अकाउंट. And this will always, always and always come on cost price. It will always come on cost price. Hamesha. Whenever the goods are cancelled. Matlab agar year end hai. Year end pe apne customer ne abhi tak accept bhi nahi kiya hai goods. Reject bhi nahi kiya hai. Aur hum log hamare sare transactions ko actual sales ke jaise hi record karte hain. तो नॉर्मली तो सेल्स का ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करने का एंट्री क्या आएगा? कस्टमर टू सेल्स का एंट्री मार दिया और अभी तक उसने एक्सेप्ट नहीं किया पर हमारा ईयर एंड आ गया. इफ वी आर एट अवर ईयर एंड वी हैव टू कैंसल दैट पर्टिकुलर सेल फॉर विच द कस्टमर हैज नॉट येट अप्रूव्ड द गुड्स और रिजेक्टेड द गुड्स. सो व्हाट आर दीज एंट्री? दीज आर कॉल्ड एज एडजस्टिंग एंट्रीज विच आर पास्ट एट द ईयर एंड. ईयर एंड पे हम लोग सेल को कैंसिल कर देंगे. सेल को कैंसिल करने का एंट्री क्या है? सेल्स अकाउंट डेबिट टू एक्स और कस्टमर अकाउंट. ट्रांसफर द कैंसल्ड गुड्स टू ट्रेडिंग अकाउंट मतलब ट्रेडिंग अकाउंट में डाल देना इन सारे गुड्स को. एंट्री विल बी क्लोजिंग स्टॉक और स्टॉक विद कस्टमर. हमारा एसेट इंक्रीज हो रहा है बिकॉज वी आर शोइंग द स्टॉक टू ट्रेडिंग अकाउंट, दैट इज ऑन कॉस्ट. अगर हम लोग मिस्टर एक्स का एग्जाम्पल लें, इफ यू टेक द एग्जाम्पल ऑफ मिस्टर एक्स, तो यहाँ पे सेल क्या वैल्यू से कैंसल होगा? सेल कैंसल होगा 1000 रुपीज से. कितने से? 1000 रुपीज. एंड यहाँ पे क्लोजिंग स्टॉक में जब भी हम लोग हमारा गुड्स डालेंगे इट विल बी एट अ वैल्यू ऑफ ₹800. आई होप इट इज क्लियर. 800 के वैल्यू पे हम लोग हमारा क्लोजिंग स्टॉक वापस से ट्रेडिंग अकाउंट में बता देंगे. दीज आर द एंट्रीज व्हेन वी रिकॉर्ड द ट्रांजैक्शंस एज एक्चुअल सेल्स. ट्रांजैक्शंस एज एक्चुअल सेल्स. कोई भी रफ वर्क, कुछ भी मेमोरेंडम बुक्स, कुछ भी क्रिएट नहीं करेंगे. हम लोग नॉर्मल एंट्रीज मारते हैं क्योंकि हमारे SOR के ट्रांजैक्शंस बहुत कम है, वेरी लेस. ये सेल और रिटर्न का एक क्वेश्चन हम लोग सॉल्व करेंगे. इसके ऊपर द क्वेश्चन आई वांट टू शेयर विथ यू वुड बी, जस्ट गिव मी अ सेकंड, द क्वेश्चन. यस, लेट्स डू दिस क्वेश्चन. फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है बच्चों, इफ यू कैन सी द क्वेश्चन. आई जस्ट हाईलाइटेड फॉर यू. यस, so first question, Mr. A, a trader, dispatched goods costing 16,000. Please understand, यहाँ पे हमें दिया है goods costing 16,000. To his customer Mr. B, on sale or return after charging a gross profit at 25% on cost,
आई विल कम ऑन दिस. इस पे बहुत ही अच्छा डिस्कशन है. 25% ऑन कॉस्ट या तो सेल वैल्यू क्या दिया है, आई एक्सप्लेन यू इट इन डिटेल. मिस्टर ए हैड ट्रीटेड द ट्रांजैक्शन एज क्रेडिट सेल्स एट द टाइम ऑफ डिस्पैच ऑफ गुड्स. गुड्स भेजने के टाइम पे हमने इसको एक्चुअल सेल्स के साथ रिकॉर्ड किया है. पास नेसेसरी जर्नल एंट्रीज इन द बुक्स ऑफ मिस्टर ए इफ द कस्टमर हैज अप्रूव्ड द गुड्स. मतलब दिस इज कंडीशन ए जिसमें कस्टमर ने सारे गुड्स अप्रूव कर लिए. कंडीशन नंबर टू क्या है, व्हेन द कस्टमर हैज रिजेक्टेड ऑल द गुड्स. कंडीशन नंबर सी क्या है, कस्टमर ने आधे गुड्स एक्सेप्ट किए और आधे कर दिए रिजेक्ट. वी विल एड ऑन सर्टन कंडीशंस टू दिस क्वेश्चन ताकि आपको समझ में आए. पहले लेट अस ट्राई टू सॉल्व दिस क्वेश्चन. आई हैव अ हार्ड कॉपी ऑफ दिस क्वेश्चन. ओके, सो वी आर पुटिंग अप द जर्नल एंट्रीज इन द बुक्स ऑफ मिस्टर ए. सो व्हाट वुड बी द जर्नल एंट्री, दिस इज क्वेश्चन नंबर वन. दैट वुड बी इन योर जेके एससी होमवर्क सेशन. दिस इज नॉट एन एग्जाम क्वेश्चन लेकिन मेथड वन समझने के लिए अ वेरी गुड क्वेश्चन. नाउ व्हाट इज गिवन टू अस, दे आर टेलिंग अस मिस्टर ए डिस्पैच गुड्स कॉस्टिंग 16,000. तो सबसे पहले तो वी हैव टू फाइंड द सेलिंग वैल्यू. सेलिंग वैल्यू फाइंड आउट करेंगे. कॉस्ट क्या है अपने गुड्स का, कॉस्ट ऑफ गुड्स इज 16,000 और जीपी आपको दिया है 25% ऑन कॉस्ट. देखो देयर इज अ वेरी सिंपल इक्वेशन विच आई विल टीच यू विच विल हेल्प यू अक्रॉस योर कोर्स. द स्मॉल कैलकुलेशन ऑफ सी प्लस पी इज इक्वल टू एस. मतलब सर, यस यू गेस्ट इट राइट, इट इज कॉस्ट प्लस प्रॉफिट इज इक्वल टू सेल्स. या तो सी पी प्लस पी इक्वल टू आई पी भी कर सकते हैं आप. सी पी कॉस्ट प्राइस, पी प्रॉफिट इज इक्वल टू एस या तो इनवॉइस प्राइस. अभी यहां पे प्रॉफिट कितना दिया है, प्रॉफिट आई विल जस्ट कितना दिया प्रॉफिट, इट इज 25% ऑन व्हाट, ऑन कॉस्ट. सो टेकिंग कॉस्ट एज द बेस 25%, मतलब कॉस्ट 100 है और ये 25 है तो सेलिंग प्राइस ऑटोमेटिकली बन जाता है 125%. Do you understand? अभी यहाँ पे cost हमें पता है. The cost is how much? I'll just cost is how much? 16,000. अगर 100 is 16,000, then what is 125? Directly cross multiply. I am going to the basics. SP वाले बच्चे, maths वाले बच्चे, सारे बच्चों को समझ में आएगा. 100 is 16,000. What is 125? So 16,000 multiplied by 100 divide 16,000 multiplied by 125 divided by 100. 16,000 multiplied by 125 divided by 100. This gives us what? 20,000. So, हमें sale value मिल गया 20,000 का. This is our working note. 20,000 का invoice price मतलब sale value हमें मिल गया. Now, we can proceed. अपना first journal entry हम लोग मार सकते हैं. Journal entry column आप लोग बनाइए अच्छे से. Because they are entitled to deduct marks if your format is improper. The first entry for sales. A. सेल्स क्या एंट्री आएगा सेल्स का, इट विल बी किसे बेचा है, मिस्टर बी को. सो द एंट्री विल बी मिस्टर बी अकाउंट डेबिट टू सेल्स अकाउंट. मिस्टर बीज अकाउंट डेबिट टू सेल्स अकाउंट. द अमाउंट विल बी being goods sold to Mr. B on credit. Assuming that all the transactions are on credit, हम लोग एंट्री मारेंगे मिस्टर बी टू सेल्स. अभी मिस्टर बी टू सेल्स के एंट्री के बाद में अभी कंडीशंस चालू हो जाते हैं. फर्स्ट कंडीशन, कंडीशन नंबर वन. ओके, कंडीशन नंबर वन, व्हेन द कस्टमर हैज अप्रूव्ड द गुड्स. अप्रूव ऑल द गुड्स. आपने गुड्स बेचा, यस सर. बेचने के बाद में अप्रूवल का एंट्री क्या आता है, कुछ नहीं आता है.
there is no entry for approval. Why? Because when you pass an entry for sales, it itself is an approval. तो यहाँ पे approval के लिए कोई भी entry का जरूरत नहीं, no entry is required. Very good. No entry is required. Second, what is the second condition? When the customer has rejected all the goods. Rejected all the goods. When the customer has rejected all the goods, मतलब क्या कर दिया उसने? खुद से बोल दिया कि भाई मुझे goods नहीं चाहिए. I am returning all the goods. मतलब normal एक sales return का entry आपको pass कर देना है. The entry for sales return would be. सेल्स को यूजुअली क्रेडिट करते हैं, सेल्स रिटर्न को डेबिट कर देंगे और मिस्टर बी को अपने डेटर्स में से निकाल देंगे. अमाउंट वुड बी फुल अमाउंट ऑफ 20,000 रुपीस. आई होप यू अंडरस्टैंड दिस एंट्री. इसके बाद में थर्ड केस थोड़ा सा इंटरेस्टिंग. ओह, नरेशन बीइंग गुड्स रिजेक्टेड बाय मिस्टर बी. Now the third case. Third case में what are we going to do is, third case में हमें बोला है half of the goods are retained and half of the goods are returned, rejected. मतलब if you can see over here, the third case जिसमें the customer has retained half of the goods while rejecting the other half. मतलब आधा goods accept किया है, आधा goods क्या कर रहे हैं भाई साहब, reject कर रहे हैं. So what entries shall be passed? Accepting, approving half. No entry for approval as discussed earlier, or entry for rejecting. Rejecting half. What will be the entry for rejecting half of the goods? You should know the entry now. अभी मारा हमने. Sales return to B. Sales return account debit to B's account. Kitna? Half of the goods. B's ka tha? 10. 10,000 rupees would be Same again. Being half goods rejected by Mr. B. Simple as that. अब ये क्वेश्चन में मुझको एक कंडीशन और बढ़ाना है. लिसन टू द कंडीशन वेरी केयरफुली. आई वोंट राइट इट, ओनली इफ यू सी द वीडियो प्रॉपरली यू विल अंडरस्टैंड. लिसन टू मी. लेट अस अज्यूम दैट द गुड्स आर सोल्ड. अभी तक अप्रूव नहीं किया है और ना ही उसका पीरियड कंप्लीट हुआ है. अप्रूवल का पीरियड भी कंप्लीट नहीं हुआ है, लेकिन हमारा ईयर एंड आ गया है. आई विल राइट फॉर यू पीपल, लुक हियर. Period of approval still pending, but year end entries have to be passed. मतलब क्या करेंगे? पूरा का पूरा गुड्स बेचा है, उसने अभी तक ना एक्सेप्ट किया ना रिजेक्ट किया, और उसका अप्रूवल का पीरियड भी अभी तक खत्म नहीं हुआ, लेकिन ईयर एंड आ गया. तो ईयर एंड आने के टाइम पे वी हैव टू कैंसिल द सेल. ए एंट्री विल बी फॉर कैंसिलेशन ऑफ सेल. दीज आर कॉल्ड एज एडजस्टिंग एंट्रीज. आपके मॉड्यूल में एक क्वेश्चन है जिसमें आपको एडजस्टिंग एंट्री पूछा और उन्होंने रिटर्न का भी एंट्री मार दिया. नॉट रिक्वायर्ड एडजस्टिंग एंट्री. मतलब सिर्फ ईयर एंड के टाइम पे जो आप एंट्री मार रहे हैं ना, वही एंट्री आएगा. सिंपल एज दैट. एक्स्ट्रा एंट्री करने का जरूरत नहीं है, नो हार्म इन दैट. लेकिन यू कैन डायरेक्टली कैंसिल द सेल वाला एंट्री मार सकते हैं, बस और कुछ करने का जरूरत नहीं. कैंसिल द सेल, इट विल बी सेल्स अकाउंट डेबिट टू मिस्टर बी. 20,000 रुपए से सेल कैंसिल हो जाएगा अगर उसने अभी तक एक्सेप्ट नहीं किया है तो. और सेकेंड एंट्री आई विल राइट ऑन द साइड, दैट इज ट्रांसफर टू ट्रेडिंग.
मतलब कस्टमर के पास कितने का स्टॉक है, ये तो क्वेश्चन ही अच्छा था, इसमें क्वेश्चन में ही दिया है कि यहाँ पे हमारे गुड्स का कितना वैल्यू है, हमारे गुड्स का वैल्यू है 16,000, कॉस्ट है 16,000, सो व्हाट वी विल डू इज वी विल कैंसल 16,000 वर्थ ऑफ स्टॉक एंड पुट इट इनटू आवर, सॉरी वी विल कैंसल 20,000 वर्थ ऑफ सेल एंड वी विल पुट इट इनटू आवर क्लोजिंग स्टॉक, इट विल बी क्लोजिंग स्टॉक और स्टॉक विद कस्टमर अकाउंट डेबिट 16,000 टू ट्रेडिंग अकाउंट 16,000. आई होप यू अंडरस्टैंड, दीज आर द वेरी बेसिक एंट्रीज यहाँ पे इसका. ओके इफ यू वॉन्ट द नरेशन ऑल्सो, सर नरेशन भी बताइए, आई विल हेल्प यू आउट विद द नरेशन ऑल्सो. बींग सेल्स कैंसल्ड एट योर एंड, कीप योर नरेशन सिंपल, एक ग्रामेटिकली करेक्ट स्टेटमेंट और सिंपल एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट अगर आपने बना के उनको दे दिया, दैट इज फाइन विद देम. और यहां पे बीइंग कॉस्ट ऑफ सेल्स ट्रांसफर टू ट्रेडिंग अकाउंट, बीइंग कॉस्ट ऑफ सेल्स ऑफ गुड्स नॉट एक्सेप्टेड नॉर रिजेक्टेड एट द ईयर एंड transferred to trading account. You can write an extensive narration for this also. This was the first method in which all the transactions are recorded. All the transactions are recorded as actual sales. यहाँ पे अभी दूसरा separate records for sale or return transaction. मतलब बहुत सारे transaction हो रहे हैं कि हमको अलग से एक memorandum book maintain रखना पड़ रहा है. That we want to record all the transactions. So what we will do is we will not put these transactions into our sales book directly. हम लोग हमारे sales book में डालेंगे ही नहीं. मतलब ये type 2 B जिसमें extensive transactions और large number of transactions, जिनको extensive नहीं समझ में आता easily, तो large number of transactions what will we do? वी विल क्रिएट अ सेपरेट अकाउंट फॉर सच ट्रांजेक्शन्स. और हम लोग डायरेक्टली कस्टमर को हमारे एक्चुअल सेल्स में ट्रांसफर नहीं करेंगे, वी विल ट्रांसफर देम टू अ टेम्पररी अकाउंट. ये टेम्पररी अकाउंट का नाम है सेल और रिटर्न अकाउंट. सेल और रिटर्न अकाउंट में डाल देंगे उनको. मतलब अगर यहाँ पे सेल का एंट्री होता है ए, सेल का एंट्री हो रहा है, तो सेल का ट्रांजेक्शन, सॉरी सेल का जर्नल एंट्री क्या आएगा, इट विल बी कस्टमर अकाउंट डेबिट टू सेल और रिटर्न अकाउंट. टू सेल और रिटर्न, मतलब यू आर नॉट पुटिंग द ट्रांजैक्शन डायरेक्टली टू द सेल्स अकाउंट, आप उसको एक टेम्परेरी अकाउंट में डाल रहे हैं सेल और रिटर्न में. अभी अगर समझो कि कस्टमर ने गुड्स रिटर्न कर दिया, तो बेसिकली उसको हमने हमारे एक्चुअल बुक्स में, मेन बुक्स में कभी डाला ही नहीं था. ये तो रफ बुक, मेमोरेंडम बुक है. मेमोरेंडम रिकॉर्ड्स मतलब क्या, रफ बुक में डाल के रखा है, ये एक्चुअली हमारे मेन बुक में आएगा ही नहीं. तो अभी अगर कस्टमर रिटर्न करता है, बी इफ रिटर्न तो सिंपली एंट्री को रिवर्स कर देना है सेल और रिटर्न में से, कस्टमर को वहां टेम्पररी बुक्स में से भी निकाल दो, चल वक्त उसको वहां से भी निकाल देना. नाउ व्हाट डू वी डू इज वी विल पास एन एंट्री ऑफ सेल और रिटर्न अकाउंट डेबिट टू सेल और रिटर्न अकाउंट डेबिट टू कस्टमर अकाउंट. मतलब निकाल दिया उसको सेल और रिटर्न से, यस सर निकाल दिया. अभी थर्ड सिचुएशन, व्हाट इफ ही एक्सेप्ट्स द गुड्स, अगर गुड्स एक्सेप्ट कर लेता है तो क्या सर? अगर गुड्स एक्सेप्ट कर लेता है तो भी उसको टेम्पररी बुक से निकाल देंगे, लेकिन इस बार निकाल के फेंकेंगे नहीं. इस बार वी विल टेक हिम आउट, टेक हर आउट, टेक इट आउट, टेक देम आउट फ्रॉम सेल और रिटर्न बुक्स एंड वी विल एक्चुअली ट्रांसफर देम टू एक्चुअल सेल्स. मतलब इफ एक्सेप्टेड तो फर्स्ट एंट्री वुड बी रिमूव द कस्टमर फ्रॉम SOR, मतलब सेम एंट्री SOR अकाउंट डेबिट टू कस्टमर अकाउंट.
एसओआर से निकाल दिया, इसका सेकंड एंट्री ब्यूटीफुल रिकॉर्ड एक्चुअल सेल्स, एक्चुअल सेल्स के जैसे हम लोग रिकॉर्ड कर देंगे, द एंट्री वुड बी सिंपल कस्टमर अकाउंट डेबिट टू, यू कैन ऐड पार्टी, यू कैन ऐड डेटर, दैट इज फाइन, कस्टमर अकाउंट डेबिट टू सेल्स अकाउंट, आई होप यू अंडरस्टैंड कि अगर समझो एंट्री मारना है तो सेल का एंट्री क्या आएगा, कस्टमर अकाउंट डेबिट टू एसओआर, उसके बाद में अगर रिटर्न कर दिया तो एंट्री क्या आएगा, सेल और रिटर्न टू कस्टमर, एक्सेप्ट कर लिया तो भी निकालना है, रिजेक्ट कर दिया तो निकाल के फेंक ही देना, मतलब दैट पार्टी इज नो मोर इन अवर बुक्स, और यहाँ पे अगर एक्सेप्ट करते हैं तो भी टेम्परेरी बुक से निकालेंगे, लेकिन इस बार वी विल ट्रांसफर द पार्टी टू एक्चुअल सेल्स बुक्स, कहाँ पे डाल देंगे उसको, एक्चुअल सेल्स बुक में डाल देंगे, द एंट्री वुड बी कस्टमर टू सेल, बट इफ देर आर मोर देन एक्सटेंसिव ट्रांजेक्शन, वॉल्यूम इज बूमिंग, बहुत ज्यादा ट्रांजेक्शन है, सो वी विल रिकॉर्ड द ट्रांजेक्शन थ्रू अ सेपरेट मेमोरेंडम बुक, मेमोरेंडम बुक्स ऑफ अकाउंट्स आर प्रिपेयर्ड इफ द ट्रांजैक्शंस आर वेरी हाई इन वॉल्यूम. नो, एक्चुअली वी विल प्रिपेयर अ मेमोरेंडम बुक फॉर दिस. बहुत ही ब्यूटीफुल और बहुत ही सिंपल बुक है बच्चों. We are going to prepare that book. What is that book called? It is called as Sale or Return Day Book. जैसे अपना sales book होता है, sales book के बाद में we have our purchase book, ये सारे books जो होते हैं ना, same manner में we are going to prepare this book. और इसमें सारा डिटेल होगा, कितना goods भेजा है, कितने वो customer ने accept कर लिया, कितना return है, और कितना अभी तक accept भी नहीं किया है और return भी नहीं किया है. So what is the format of this particular memorandum book? I have the format with me. I will show the format. I will show how to prepare it. The name of the book is Sale or Return. Sale or Return Day Book. Mein sabse pehle serial number. सिंपल सीरियल नंबर के बाद में वी हैव अनदर कॉलम. ओके, वन टू थ्री, ओके आई गेस गुड सेंट, गुड्स रिटेन्ड बोलते हैं बहुत जन, यू कैन कॉल इट गुड्स एक्सेप्टेड ऑल्सो, गुड्स एक्सेप्टेड, देन वी हैव गुड्स रिजेक्टेड और रिटर्न, एंड देन फाइनली वी हैव द बैलेंस. इसके अंदर भी सब कॉलम्स, इसके अंदर भी कॉलम्स है बच्चों. देयर इज अ स्मॉल एलएफ कॉलम व्हिच इज यूजुअली नॉट यूज्ड, बट वी विल प्रिपेयर इट जस्ट फॉर द फॉर्मेट सेक. लास्ट में बैलेंस है, मतलब डेट, डेट parties name with which we are doing the transaction, then we have LF column, ledger folio, then we have the amount column, again we have date, party ka naam wahi rahega, LF, amount, date, LF, amount, aur last balance bhi amount mein hi bachega. This is the format for sale or return day book. Usually transactions are recorded in this book.
इसके बाद में बहुत बार आपको ऐसा पूछेंगे कि प्रिपेयर अ सेल और रिटर्न अकाउंट. अकाउंट अगर पूछेंगे तो वी विल प्रिपेयर अ स्मॉल लेजर टाइप. मतलब जितने भी ट्रांजैक्शन सेल और रिटर्न में आ रहे, गुड्स सेंट, सेल्स अकाउंट जहाँ पे हम लोग क्रेडिट करते हैं वहाँ पे सेल और रिटर्न अकाउंट क्रेडिट करने वाले हैं. तो सेल और रिटर्न अकाउंट में क्रेडिट साइड में गुड्स सेंट, गुड्स एक्चुअली सेंट, और जितने गुड्स एक्सेप्ट कर रहे हैं वो भी निकलने वाले हैं, जितने गुड्स रिटर्न कर रहे हैं वो भी निकलने ही वाले हैं. ये अकाउंट में वो सारे गुड्स जो एक्सेप्ट और रिजेक्ट किए वो सब रहेंगे नहीं. ओनली दोज गुड्स जिसका अभी तक एक्सेप्टेंस भी नहीं हुआ और जिसको अभी तक रिजेक्ट भी नहीं किया है सिर्फ वही रहेंगे. मतलब डेबिट साइड में आ जाएगा टू, एक्सेप्टेंस भी लिख सकते हैं आप, या सन्ड्री गुड्स एक्सेप्टेड, टू रिजेक्शन भी लिख सकते हैं आप. फाइनली यू विल बी लेफ्ट विथ सम काइंड ऑफ बैलेंस विच विल बी देयर ऑन दिस साइड. ऑलवेज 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 दिस विल बी ऑन दिस साइड. दिस बैलेंस टू बैलेंस कैरीड डाउन, दिस इज द बैलेंस ऑफ एसओआर अकाउंट जिसको ईयर एंड आने पे आपको कैंसिल करना पड़ेगा. अभी अगर सेल और रिटर्न में गुड्स बचे हैं और ईयर एंड आ गया, ना तो कस्टमर ने एक्सेप्ट किया ना तो कस्टमर ने रिजेक्ट किया, तो क्या करना है सर? अभी इसमें ईयर एंड आ गया, गुड्स पेंडिंग अप्रूवल, इसमें भी ईयर एंड आ गया और गुड्स अभी भी पेंडिंग अप्रूवल. मतलब गुड्स को क्या करना पड़ेगा वापस से, वो कैंसल का एंट्री ए, कैंसल एस ओ आर, मतलब सेम जो रिजेक्शन का एंट्री था वही एंट्री यहाँ पे भी वापस से, सेल और रिटर्न अकाउंट डेबिट टू कस्टमर अकाउंट, बट ऑब्वियस दिस विल बी ऑन सेल वैल्यू. सेल वैल्यू और उसके बाद में हम लोग वापस से बी ट्रांसफर टू ट्रेडिंग, मतलब आपका एंट्री वापस से सेम क्लोजिंग स्टॉक और स्टॉक विद कस्टमर अकाउंट डेबिट टू ट्रेडिंग अकाउंट, और ये रहेगा अपना कॉस्ट प्राइस के ऊपर, दिस विल बी ऑन कॉस्ट प्राइस. विल बी सॉल्विंग अ प्रॉब्लम ऑन दिस. आई होप इट इज क्लियर टू यू. सेल और रिटर्न इज अ वेरी इजी टॉपिक. डू नॉट लीव इट ऑन एनी कॉस्ट. एक तो चैप्टर्स कम हो गए अभी, तो प्रोबेबिलिटी ऑफ दिस चैप्टर इज वेरी गुड. वी विल सॉल्व अ क्वेश्चन ऑन दिस. ओके, वी हैव दिस सेकेंड क्वेश्चन. दिस वॉज मे 2003 क्वेश्चन. आई जस्ट मार्क इट अप फॉर यू. इट इज मे 2003 का क्वेश्चन है ये. सो इट इज एन एग्जाम क्वेश्चन. नाउ लेट अस ट्राई टू सॉल्व दिस क्वेश्चन. आई हैव अ हार्ड कॉपी ऑफ दिस क्वेश्चन विथ मी, सो आई विल जस्ट कम टू द क्वेश्चन. क्या पूछा है उन्होंने? एक्स सप्लाइड गुड्स ऑन सेल और रिटर्न बेसिस, एक्स सप्लाइड गुड्स ऑन सेल और रिटर्न बेसिस टू द कस्टमर्स, द पर्टिकुलर्स ऑफ विच आर एज अंडर. डेट ऑफ डिस्पैच दिया है, पार्टी का नाम, अमाउंट और रिमार्क्स. मतलब पहला ट्रांजेक्शन है 10 तारीख को, एबीसी को भेजा है 10 दिन के 10,000 रुपये में, नो इन्फॉर्मेशन, ओके. डीएफ 15,000, ओके. 15-12 जीएचआई, ओके. ओके, हियर आई हैव द करेक्टेड वर्जन. मतलब यहाँ पे अमाउंट है ना 2016 नहीं है, इट इज 2000. द अमाउंट इज 2000. ये अमाउंट नहीं आएगा, प्लीज अंडरस्टैंड. ओके, इट्स फाइन. 20, 25, 30 हर एक गुड्स का इन्फॉर्मेशन दिया है. गुड्स आर टू बी रिटर्न विद इन 15 डेज फ्रॉम द डेट ऑफ डिस्पैच, फेलिंग विच इट विल बी ट्रीटेड एज सेल्स. मतलब अगर आपने 15 दिन के अंदर कोई भी इन्फॉर्मेशन नहीं दिया, मतलब आपके गुड्स विल बी कंसिडर्ड एज एक्सेप्टेड, फेलिंग टू विच इट विल बी ट्रीटेड एज सेल्स. द बुक्स ऑफ एक्स आर क्लोज ऑन 31st December 2016. प्रिपेयर द फॉलोइंग अकाउंट इन द बुक्स ऑफ एक्स. सबसे पहले तो उन्होंने अपने को ये सब्सिडरी बुक्स, सेल और रिटर्न, सोल्ड एंड रिटर्न डे बुक्स, और उसके बाद में गुड्स ऑन सेल और रिटर्न टोटल अमाउंट नहीं अकाउंट बनाने के लिए बोला है. दे आर आस्किंग अस टू प्रिपेयर
account. So we would be trying to prepare these things. Let us start with the first one, goods on sale or return, sold and return day books. If you want, you can just click a photograph of this question, because I would be going to my solving page. You can click a photo if you want to. So after this, okay, let us start. So I have the question with me. Yes. X supplied goods on sale or return. Matlab hame sale or return day book banana hai. Let us start preparing our sale or return day book. Okay, just a minute. Do we have a... Okay, I will do it by hand. No issues. Sale or return day book. See, they have given a slightly different format in your module, confusing you. कि उन्होंने ऐसा फॉर्मेट बनाया जिसमें पहले गुड्स सेंट है और फिर सोल्ड और रिटर्न करके बस उतना ही है और लास्ट में बैलेंस दे दिया है. इट इज़ फाइन, कम्प्लीटली फाइन इफ यू प्रिपेयर दिस फॉर्मेट. दिस इज ऑल्सो अ प्रॉपर एंड वैलिड फॉर्मेट. गुड्स सेंट, गुड्स एक्सेप्टेड, goods rejected, and finally we have the balance. And so first we have serial number. Goods sent mein teen columns hain. Again, if you remember those three columns, LF column is nearly unusable in your exam. मतलब use नहीं होगा, blank रहेगा. यहाँ पे first column would be date, then party, LF, amount, date, and finally we have amount. So now what to do? हम लोग क्या करेंगे? We will start with the first transaction. What is the first transaction given to us? 10/12/2016 को ABC को 10,000 रुपीस का गुड्स भेजा है, जिसके बारे में 31st तक कोई भी इंटीमेशन नहीं. अगर 10 तारीख को भेजा है तो 10 तारीख के 15 दिन के बाद में, मतलब on 25th of December, from 11th to 25th of December, it is considered to be sold. It is considered to be accepted. So what we will do is the first transaction. 10. Okay, this is the first transaction. Date would be 10/10/2016. Party ka naam hai ABC. ABC and company. Write everything. ABC and company pura likhne ka habit daliye. Uske baad amount is 10,000. And they have told that there is no information till 31st of. There is no information till 31st of December. So what we will do is, हम लोग इसको 25 तारीख को ही accept कर लिया है, ऐसा declare कर देंगे that we have accepted it on 25th. Goods accepted में आ जाएगा 25th of December 16 में 10,000, कुछ भी balance में बचेगा नहीं. Second is 12/12. DEF को, DE, F and company को हम लोग भेज रहे हैं 15,000. Returned on 16/12/2016, मतलब 16 को ही उसने बोल दिया कि नहीं भाई नहीं चाहिए गुड्स. तो गुड, वेरी गुड. 16th of 2016, ऑल द गुड्स आर रिटर्न्ड. मतलब अगेन अपने SOR में तो कोई भी बैलेंस बच नहीं रहा. इसके बाद में थर्ड ट्रांजैक्शन GHI के बारे में, 15 तारीख को, 15/12/2016, GHI एंड कंपनी, 12,000 के गुड्स बेच रहे हैं हम. गुड्स वर्थ रुपीस 2,000 वर रिटर्न, 2,000 के गुड्स रिटर्न कर दिए. इट इज़ अज्यूम के बाकी के गुड्स उसने एक्सेप्ट कर लिए. मतलब व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज़, हम लोग यहाँ पे गुड्स एक्सेप्टेड में
2012 और यहाँ पे भी 2012 गुड्स एक्सेप्टेड में इट विल बी 10,000 और रिजेक्टेड में इट विल बी 2,000। मतलब अभी भी कोई भी बैलेंस बचा नहीं है। सेल और रिटर्न अकाउंट में बैलेंस तभी बचेगा जब वी हैव अ पार्टी हु इज नीदर एक्सेप्टिंग नॉर रिजेक्टिंग टिल अवर ईयर एंड। तो लेट्स सी कि ऐसा कोई पार्टी है क्या। फोर्थ ट्रांजैक्शन इज 2012-2016 अगेन डीईएफ को भेजा है। वैल्यू कितना है डीईएफ? वैल्यू है 16,000। 16,000 का वैल्यू और गुड्स रिटेन्ड ऑन 24th। वाह, मतलब उसने एक्सेप्ट कर लिया गुड्स। गुड्स एक्सेप्टेड में अगेन 24-12-16,000 वापस बैलेंस कुछ भी नहीं बचा है। अगेन वी हैव नो बैलेंस। आई होप दिस इज प्रीटी मच सिंपल फॉर यू। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। एक दो सम ट्राई करेंगे, यू विल बी वेरी गुड एट दिस। फिफ्थ एबीसी अगेन डेट इज 25-12। आई होप यू अंडरस्टैंड कि अभी 25 तारीख आ गया, मतलब 31st of December तक तो उसका पीरियड कंप्लीट होने का कोई सवाल ही नहीं है। और अगर ये पीरियड में उसने एक्सेप्ट रिजेक्ट नहीं किया है तो आई हैव टू कैंसल द सेल्स। अकॉर्डिंग टू अवर मेथड वी हैव टू कैंसल द सेल एंड ट्रांसफर द गुड्स टू ट्रेडिंग अकाउंट। यहाँ पे एबीसी को गुड्स दे रहे हैं 11,000 का है और गुड्स रिटेन्ड ऑन, वेरी गुड, 28 तारीख को भाई साहब ने बोल दिया कि आई एम एक्सेप्टिंग ऑल द गुड्स। मतलब 28-12 को पूरा 11,000 का गुड्स इज एक्सेप्टेड, कोई भी बैलेंस बचा नहीं है। लास्ट में GHI सिक्स्थ ट्रांजैक्शन 30-12-2016 को GHI ने 13,000 के गुड्स लिए हैं हमारे पास से। नो इन्फॉर्मेशन टिल द 31st of December। वी कांट डू एनीथिंग अबाउट दिस। व्हाट वी हैव टू डू इज नॉट एक्सेप्टेड नॉट रिजेक्टेड। मतलब अपने बैलेंस में कितना दिखेगा, 13,000 का अमाउंट दिखेगा। नाउ व्हाट वी विल डू इज विल बी टोटलिंग एवरीथिंग, गुड्स सेंट का टोटल, गुड्स एक्सेप्टेड का टोटल, गुड्स रिजेक्टेड का टोटल एंड फाइनली बैलेंस का भी टोटल। लेट अस ट्राई टू टोटल दिस अप। 10,000 प्लस 15,000 प्लस 12 प्लस 16 प्लस 11 प्लस 13,000 टोटल कम्स टू 77,000। 77,000 के गुड्स भेजे हैं, उसमें से गुड्स एक्सेप्टेड कितना है? 10 + 10 + 16 + 11 47,000 के गुड्स आर सोल्ड, दे आर एक्सेप्टेड। तो 77 - 47 30 के बचे हैं अभी भी, उसमें से 17,000 तो रिजेक्ट कर दिए। तो 13,000 इज द बैलेंस, 13,000 इज द बैलेंस विच इज स्टिल इन अवर सेल और रिटर्न बुक। इसके बाद में ये तो बन गया हमारा सेल और रिटर्न डे बुक। वन पार्ट ऑफ द आंसर इज कंप्लीट। और क्या पूछा था उन्होंने? सेल और गुड्स ऑन सेल और रिटर्न टोटल अकाउंट पूछा है। मतलब वी हैव टू प्रिपेयर अ स्मॉल लेजर, गुड्स ऑन सेल और रिटर्न टोटल अकाउंट, गुड्स ऑन सेल और रिटर्न टोटल अकाउंट पूछा है उन्होंने। वी विल गिव देम दैट। यहाँ पे डायरेक्ट लास्ट डेट का ही एंट्री मारना है, नॉट रिक्वायर्ड कि आप पूरा हर एक पार्टी का डेटा उनको दे दें। इफ़ यू कैन चेक द मॉड्यूल ऑल्सो, उसमें भी उन्होंने यही ट्रीट किया है। इट इज़ अ यूजुअल ट्रीटमेंट कि डायरेक्टली हम लोग फाइनल डेट का ही एंट्रीज डालेंगे, क्योंकि जो ऊपर हमने बनाया था ये सेल और रिटर्न डे बुक दैट इज अ मेमोरेंडम रिकॉर्ड। मेमोरेंडम मतलब रफ। इसके बाद में व्हाट वी विल डू इज वी विल जस्ट पुट अप द एंट्रीज एज ऑन व्हाट डिसंबर 31st। हमने पहले भेजा कितना है? टू गुड्स सेंट, गुड्स सेंट ऑन सेल और रिटर्न, यू कैन राइट सन्ड्री ऑल्सो, सन्ड्री गुड्स सेंट ऑन सेल और रिटर्न। सन्ड्री मींस टोटल ऑफ दीज गुड्स दैट इज 77,000 आई प्रिज्यूम। उसमें से जितना एक्सेप्ट किया जितना रिजेक्ट कर दिया है, ऑल द गुड्स आर टू बी रिमूव्ड फ्रॉम द अकाउंट्स ऑन द डेबिट साइड एज वी हैड डिस्कस्ड अर्लियर। डिसंबर 31st को ही
पहले लिख देता हूँ मैं टू सेल्स लिख देता, चलो टू सेल्स, कितना गुड्स बिक गया 47,000, फिर टू रिटर्न सेम डेट अगेन, कितना है 17,000 का रिटर्न्स है, दैट गिव्स अस द क्लोजिंग टाइम नाउ, लेट्स क्लोज दिस अकाउंट 77, और यहाँ पे फाइनली बच जाएगा 13,000 रुपये। टू बैलेंस कैरीड डाउन, 13,000 के गुड्स आर स्टिल इन अवर एसओआर अकाउंट विच विल बी कैंसल्ड, कैंसल करके उसको वापस से हम लोग कहाँ पे डाल देंगे, हमारे ट्रेडिंग अकाउंट में डाल देंगे। दिस इज द एंड ऑफ दिस क्वेश्चन, दिस इज यूजली आस्क फॉर व्हाट 5 to 8 मार्क्स, 5 मार्क यूजली हो सकता है, 8 मार्क जितना इसका मटीरियल नहीं है। वेरी इजी क्वेश्चन, वेरी इजी चैप्टर टू सॉल्व, आई होप ऑल द क्वेरीज इन दिस चैप्टर आर क्लियर। देर आर टू टाइप्स ऑफ सेल्स, एक हम लोगों ने क्या किया है जिसमें एक्चुअल सेल्स के जैसे रिकॉर्ड का, आई जस्ट गो वंस अगेन, यस हियर वी आर ऑल द सेल्स एस ओ आर ट्रांजेक्शन, एक सेल और रिटर्न के ट्रांजेक्शन को एक्चुअल सेल के साथ रिकॉर्ड करेंगे, दूसरा वी विल बी रिकॉर्डिंग इट एज इन अवर मेमोरेंडम बुक्स, और जिसमें एस ओ आर का अलग से अकाउंट बनेगा। आई होप एवरी थिंग्स आर क्लियर, दिस ब्रिंग्स अस टू द एंड ऑफ दिस टॉपिक। आई वुड सजेस्ट एंड रिकमेंड डू ऑल द प्रॉब्लम्स फ्रॉम एस ओ आर थरली, बिकॉज दिस इज एन इम्पॉर्टेंट चैप्टर टू डू। सी यू नेक्स्ट टाइम, थैंक यू।